किसी ने बारिश पे क्या खूब लिखा है साहब, लिखता है ये बरखाए करम जरा थम के बरस, इतना न बरस के वो आ ना सकें, जब आ जाएं तो जम के बरस और इतना बरस के वो जा ना सकें। अभी महबूब घर पे तो आ गया साहब, अभी कवि का दूसरी पंक्तियां देखिए, बोलता घर टपकता है और उस पे वो मेहमान हैं, पानी पानी हो रही है आबरू बरसात में।